अगर आपके पास Vivo Y28 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर आप अपने अलग अलग नंबर पे अलग अलग रिंगटोन कैसे लगा सकते हो। सबसे पहले आपको डायलर पे जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, सेटिंग पे टैप कर लेना है। यहाँ पे आपको दिख जाता है कॉन्टैक्ट रिंगटोन, इस पर आपको टैप कर लेना है। ऐड कॉन्टैक्ट रिंगटोन, इस पर आपको चले जाना है। अब जिस भी नंबर पे आपको रिंगटोन लगाना है, जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर आपको इस पे लगाना है तो इस पर टैप कर लेंगे, नीचे की साइड जाएंगे, जो भी टिंगटोंग वाला रिंगटोन लगाना है, ठीक है। कंपनी के थ्रू ये वाले सारे रिंगटोन मिल जाते हैं। बाकी अगर आपने कोई डाउनलोड कर रखा है तो इस पर आपको जाना है, यहाँ पे टैप कर लेना है, ऑडियो पे टैप कर देना है, ठीक है। या फिर डाउनलोड पे या फिर ऑडियो पे टैप कर देंगे तो यहाँ से आपका आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। अब जो भी रिंगटोन लगाना है इस पर आपको टैप कर लेना है, सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आपका रिंगटोन सेट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप जाओगे, अब दूसरे नंबर पे आपको लगाना है तो इस पर वापस से टैप कर लेना है, इस पर टैप कर लेना है, वापस से जाके आपको इसी सेम प्रोसेस आपको करना है। अब यहाँ पे आपको टैप कर लेना है। अब यहाँ पे आप देख लेंगे जो आपने रिंगटोन ऐड किया है। इस तरह से आप अपने फ़ोन में अलग अलग नंबर पे अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।